कई बार आपकी टीम में आपके लोग नर्वस होंगे, डाउन होंगे, ऐसे टाइम में एक अच्छा मोटिवेटर ही उनको ट्रैक पे ला सकता है। तो एक अच्छा मोटिवेटर भी होना जरूरी है। जब आप टीम से मिलो, लोगों से बातचीत करो, तो लोग फुल एक्साइटमेंट में दोबारा उसी एनर्जी के साथ ग्राउंड में लग जाने चाहिए। ऐसी क्वालिटी आपको अपने अंदर डेवलप करना पड़ेगा। जब आप बोले, लोगों को सुनने का मन करे, ऐसी क्वालिटी आपको अपने अंदर डेवलप करना पड़ेगा। तभी ट्रू नेटवर्कर हम बोले जाएंगे, तभी हम बोलेंगे कि हम परफेक्ट हैं।